हाउ इज सर्विस इंडस्ट्री, कैसी है सर्विस इंडस्ट्री, वेदर वी शुड ज्वाइन सर्विस इंडस्ट्री और नॉट, सर्विस इंडस्ट्री इज अ कैरियर सुसाइड, whether service industry provide you a platform or not, or it's a career suicide, whether you should join service industry or not, in terms of software IT jobs and all, kya karna chahiye join, nahi karna chahiye join, all the private university student, if you are in this phase of placement 2023 and 2024, you might be thinking, kya sahi hai, kya galat, in fact, in search of your first job, you need any job, actually you need any job and you are desperate to get any job or not. So do watch this video till end, that whether going into a service industry is a better choice or it's really a bad decision of your life. I will be talking all about pros and cons. So first of all, I would like to introduce myself. So yes, I'm an IT guy and yes, I make videos regarding IT companies, college reviews, placement experience, technology experience, interview experience, switching experience and lots more that you can think regarding IT and all. तो चलो इतना तो बात कर लिया, चलो काम की बात करो यार काम की बात पे आते हैं. सो आई वॉज टॉकिंग दैट वेदर सर्विस इंडस्ट्री इज गुड और नॉट, वेदर यू शुड ज्वाइन सर्विस इंडस्ट्री और नॉट, वेदर इज सर्विस इंडस्ट्री कैरियर सुसाइड और नॉट, व्हाई यू शुड ज्वाइन सर्विस इंडस्ट्री एंड व्हाई यू शुड नॉट ज्वाइन सर्विस इंडस्ट्री. तो फर्स्ट ऑफ ऑल, placement 2023 and placement 2024, जस्ट रिमेंबर वन थिंग, एवरी अपॉर्चुनिटी गिव यू अ प्लेटफॉर्म टू शोकेस योर सेल्फ, टू टेक योर जर्नी अहेड, to start your journey, okay, it's a place where from where you can take off your career, okay. So never ever think any kind of IT companies like ये तो बेकार है, ये तो गंदा है, ये तो घटिया है, ये तो बहुत घटिया है, जब तक आप उसमें हो नहीं, ठीक है. जाने के बाद आपको काम पसंद नहीं आ सकता, it depends, okay, individual choices है कि आपकी काम, आपकी taste क्या है, आपको किस तरह के काम पसंद है, आपको वो काम करने में इंटरेस्ट है कि नहीं, आपको उस काम में कैरियर दिख रहा है या नहीं, टोटली डिपेंड करता है कि आप कैसे हो और आप अपने कैरियर को कहाँ ले जाना चाहते हो, इट डिपेंड्स, ठीक है. बट यहाँ पहले ही बोल देना यार बहुत घटिया, मेरे को जाना नहीं, दैट्स अ वेरी बैड थिंग. तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं एक बहुत ही अच्छा मोटिवेटिंग वे में. तो फर्स्ट ऑफ ऑल, सी, वेन एवर यू गेट एन ऑफर, जस्ट चूज फ्रॉम वॉट एवर द ऑफर यू आर गेटिंग, डोंट जस्ट सिट आइडल एंड स्टार्ट थिंकिंग क्या यहाँ जाना सही है या नहीं, पहले ऑफर लो वहाँ का, फिर डिसाइड करो कि वो अच्छा है या खराब आपके लिए, ठीक है. अच्छा खराब टोटली रिलेटिव टर्म है, इट विल बी डिपेंडिंग अपॉन पर्सन टू पर्सन. नाउ मेनी ऑफ यू माइट बी थिंकिंग दैट सर्विस इंडस्ट्री इज अ कैरियर सुसाइड, 4-5 लाख के पैकेज मिलते हैं इनिशियल पैकेज, किसी किसी में तो 3.5 लाख दे देते हैं. अब ये सब के पैकेजेस मिल रहे हैं तो यार क्या बहुत घटिया होगा मेरे लिए, क्या होगा, मेरे को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा या नहीं उसमें, आप लोग ये सब बहुत सोचते होगे. यू माइट बी थिंकिंग कि यार एक बार मैं ज्वाइन कर लिया फर्स्ट तो नहीं जाऊंगा, बहुत सारे थिंकिंग, बहुत सारे थॉट्स आते रहते होंगे. सी the thing is, see, like if you are a job oriented, you are very much desperate that you need a job, then what you can do in this scenario, what you can do, you need to move forward with whatever the choices you are having, okay. Life and career is a long race where you have to go through certain scenarios, certain phases, and yes, after at certain phases you will be facing lots of problem. You might be thinking itna kharab mere hi sath kyu ho raha hai, or you might be facing like nahi yaar mere ko nahi karna, I am exhausted totally, but this is not the solution ye hai hi nahi. Solution is that how you are moving ahead. Once you start your journey na, you need to be very much positive, you need to take out the positive from whatever you are having around, okay. Aapko select usi cheezon mein se karna hai jo aapke paas hai ya fir jo aapko mil sakta hai. ठीक है, यू डोंट नीड टू वरी मच, ओके. अब जैसे प्लेसमेंट 2023-2024 के लिए मैं बोलना चाहूँगा, जैसे बहुत लोग होंगे जो बोल रहे होंगे यार मेरे को सर्विस आईटी इंडस्ट्री चाहिए नहीं, ठीक है, आप रिजेक्ट करना उनको, बट उनसे अच्छे ऑफर्स को लेने के बाद, ठीक है, आप ट्राई करो, सारे कंपनीज में अप्लाई करो, इसको रिजेक्ट मत करो डायरेक्टली. बहुत केसेस में सर्विस आईटी इंडस्ट्री हैव ऑल्सो गिवन अ लॉट्स ऑफ एक्सट्रीम कैरियर टू मैनी, ओके. अगर आपको अच्छे प्रोजेक्ट्स मिल जाते हैं, अच्छे टेक्नोलॉजी मिल जाती है, अच्छे क्लाइंट्स मिल जाते हैं, देन इट कैन टेक योर कैरियर फ्रॉम एनी वेयर टू एनी वेयर. यू कैन जस्ट लीड इन द मार्केट, यू कैन जस्ट टेक ऑफ योर कैरियर अहेड with lots of opportunity ahead in the market, okay. You will never look back. But the thing is, बहुत केसेस में आपको लगता है कि आपकी पोटेंशियल कुछ ज़्यादा अच्छी है, बट आपको एक नॉर्मल सा टास्क असाइन हो गया जिसकी वजह से आपको पसंद नहीं आ रहा है और आपको लग रहा है आपका कैरियर ग्रेथ रुक भी चुका है. और आजकल मींस इन दिस एरा, इन दिस काइंड ऑफ फ्रेशर एरा, व्हाट इज पीपल वांट, अर्ली सक्सेस. सबको अर्ली सक्सेस चाहिए, ये नहीं कि पेशेंस थोड़ा कम है, ओके. अर्ली सक्सेस के चक्कर में आप लोग बहुत जल्दी डिसाइड कर लेते हो यार तो ये तो घटिया ही, मेरे को निकलना है, बहुत बार होती है.
See, everything takes time. Something, someone may get something in very less time, but someone may get something in long time. ऐसा नहीं है कि सबको तुरंत कुछ भी मिल जाए, सबको बहुत टाइम लगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. एवरी वन हैज़ इट्स ओन जर्नी, उनको अपने से वो जर्नी को फेस करना है. तो जस्ट रिमेंबर वेन एवर यू आर प्लानिंग फॉर एनी ऑफ द प्लेसमेंट ड्राइव्स एंड ऑल, जस्ट रिमेंबर नेवर इग्नोर ऑल दिस काइंड ऑफ कंपनी. इट कैन ऑल्सो गिव यू एन बेटर अपॉर्चुनिटी. दैट्स माई पर्सनल सजेशन. इट मे बी दैट आपको काम पसंद ना आए, इंडिविजुअल चॉइसेस है, पर सबके लिए खराब नहीं हो सकता. बहुत लोग के लिए बहुत अच्छा भी रहा है, ठीक है. तो पहले से मन में स्टीरियोटाइप मत बनाओ कि ये सब घटिया है, ठीक है. ये स्टीरियोटाइप मन से निकालो. हाँ, अच्छे अपॉर्चुनिटीज के लिए कभी मत हो, ये नहीं कि हाँ मिल गया तो अब मेरे को यही चाहिए, ऐसा नहीं. आप अच्छे अपॉर्चुनिटीज को हंट कर सकते हो. यू कैन हंट फॉर मोर अपॉर्चुनिटीज, इवन अ स्पेक्ट्रम ऑफ अपॉर्चुनिटी. बट यस, यू शुड नेवर स्टिक टू वन थिंग. ये याद रखना हमेशा, ठीक है. वंस यू आर डन विथ ऑल दिस, वॉट यू नीड टू डू, that you are clear with this thing that yeah, मेरे को थोड़ा adaptive रहना है. service industry अच्छा है या नहीं? Service industry is good if you think that you are little bit business oriented. Business oriented thing, business technology oriented. Okay, you actually most of the service industry, 70-80% of the project are like business driven. Okay, business driven means they are supporting digitally few of the businesses. So if you are having a lots of interest in that, like converting technological language into a business, that's a very good part. You can also take off your journey. ठीक है, उस केसेस में बहुत अच्छी है. बहुत सारे केसेस आते हैं जब आपको बहुत घटिया सा काम मिल जाता है जो आपको पसंद नहीं आता है. इन दैट टाइम आई यू मेड माइट बी फीलिंग यार कहाँ फंस गए, कहाँ फंस गए. ऐसा होगा, बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आएंगे. बट यस, यू नीड टू टेक केयर ऑफ. ओके, सो 2023 एंड 2024 के जो भी पास आउट स्टूडेंट है और अपेयरिंग स्टूडेंट हो, आई वुड से दैट यार कभी रिजेक्ट ऐसे मत करना. पहले अप्लाई कर लो, नहीं हो जाएगा देन यू चूज द बेस्ट आउट ऑफ द ऑप्शन दैट यू आर हैविंग. पहले ही स्टीरियोटाइप बना के मत बैठना कि यहाँ मेरे को जाना है, यहाँ मेरे को नहीं जाना है. जस्ट बी पहले कंफर्म रहो कि कहाँ मिल रहा अपॉर्चुनिटी. ट्राई टू ग्रैब द अपॉर्चुनिटी ऑल अराउंड यू. आउट ऑफ द अपॉर्चुनिटी दैट यू विल बी गेटिंग, यू नीड टू सेलेक्ट द वन दैट इज डेफिनेटली गोइंग टू टेक योर कैरियर अहेड इन द जर्नी, इन योर कैरियर जर्नी और इन योर लाइफ जर्नी. ऐसे प्लान करके आगे जाओ, देखो सब कुछ सही जाएगा, कुछ दिक्कत नहीं होगा, ठीक है. बस मेरी एक रिक्वेस्ट है, जितने भी एवरेज या अबव एवरेज स्टूडेंट है, थोड़ा ओवर थिंकर होते हैं, ओवर थिंकिंग कम करो. अप्लाई एंड ट्राई टू गेट द बेस्ट दैट यू कैन. बिग फोर मिल गया तो यार थोड़ा अच्छा है इन टर्म्स ऑफ हाइक्स, ग्रोथ एंड कंपनसेशन. और यहाँ भी मिला, चलो ठीक है, करियर ग्रोथ, लर्निंग, टेक्नोलॉजी ग्रोथ, सब कुछ होगी, कोई दिक्कत नहीं है. कोई कोई प्रोजेक्ट घटिया होते हैं जहाँ पे आप लोग फील करोगे यार बेकार फंस गए, होता है. बट ये सब कुछ आपके हाथ में नहीं है, जो भी आपके कंट्रोल में उसमें बेस्ट देने का कोशिश करो. चलो वीडियो को यहीं रखते हैं, ठीक है. वीडियो को यहीं रखते हैं. लेट्स सी, अगर कुछ और आपको पॉइंट्स ऐड करना तो जरूर कमेंट में ऐड करना. एंड इफ यू थिंक दैट दिस वीडियो वॉज सम हाउ इन्फॉर्मेटिव, डोंट फॉरगेट टू गिव अ बिग थम्स अप. एंड यस, सब्सक्राइब टू माय चैनल. विल मीट यू सून विद अ न्यू इन्फॉर्मेटिव कंटेंट. तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय. एंड यस, ऑल द बेस्ट फॉर ऑल योर अपकमिंग इंटरव्यूज, प्लेसमेंट टाइप.